फ्रेंड्स, आज का वीडियो आज के वक्त के अनुसार बहुत ज़रूरी है। बुखार आना, इम्यूनिटी कमज़ोर होना और छींकें आना, ज़ुकाम, नज़ला, इस तरह के सिम्टम दिखाई देना, वीकनेस, तो इसके लिए वीडियो तैयार करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों, 2 गिलास पानी एक पतीले में लें, उसके अंदर 4 इलायची छोटे वाली कूट कर डाल दें। 2 चम्मच 4 काली मिर्च डाल दें। 4 चम्मच सौंफ की डाल दें और 2 तेज़पत्र तोड़कर डाल दें। अब इसको धीमी आंच पर उबालें। जायफल 1 कद्दूकस करके डाल दें। धीमी आंच पर पकने दें। 2 गिलास पानी का जब उबलते उबलते 1 गिलास बाकी रह जाए तो गैस को बंद कर दें और छान कर पानी को, काढ़ा बन गया है ये, इस काढ़े को 2 भागों में बांट लें। 1 गिलास में गरम गरम काढ़ा आधा गिलास आएगा तो आधा गिलास छोड़ दें ढककर। तो आधा गिलास काढ़ा अपने स्वाद के अनुसार धागे वाली मिश्री से मीठा करके चाय की तरह सिप सिप करके पिएं गरम गरम। और शुगर पेशेंट अगर हैं तो मिश्री को ना डालें। आधा जो बचा हुआ गिलास है वो रात को सोते वक्त पीना है। उसको दोबारा से गर्म कर लें खूब उबाल आने तक और उसको सोते वक्त पी लें। सोते वक्त पी लें। वही ज़रूरत है तो मीठा कर लें मिश्री से, धागे वाली मिश्री से। नहीं ज़रूरत है तो वैसे भी पी सकते हैं। ये अच्छा रिज़ल्ट है। बुखार को रोकता है, छींकें आना, ज़ुकाम होना, आजकल का मौसम जैसे चल रहा है बुरा काल, कोरोना काल, इसमें इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है और छींकें आना, नाक से पानी आना, बुखार आना कंट्रोल करता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये भलाई का काम है, किसी का भला हो जाए इस बुरे वक्त में। धन्यवाद।